बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। लाहौर के जायकों में खुशामदीद। तो जी नाज़रीन, आज आपके साथ शेयर करने लगे हैं लाहौर के जायकों में चपली कबाब की रेसिपी। तो चपली कबाब बनाने के लिए हम चीज़ सबसे पहले तो वो आपको बता देते हैं। तो चपली कबाब बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत थी तो उसमें हमने लिया है बीफ का कीमा हम इस्तेमाल कर रहे हैं, जो कि हमने आधा किलो लिया है। इसको धो के और मैंने अच्छी तरह से निचोड़ लिया है कि कोई पानी इसके अंदर ना रहे। इसके अलावा हम इसमें हरा धनिया डालेंगे। मैंने एक बड़े साइज़ की प्याज ली थी, 1 इंच का टुकड़ा लिया था अदरक का, और 5 से 6 मैंने हरी मिर्चें ली थी। इनको मैंने चॉप करके इनका भी पानी अच्छी तरह से निकाल लिया है। आप देख सकते हैं कितना ये खुश्क लग रहा है। इसके अलावा हम इसमें डालेंगे स्पाइसेस में, हम इसमें डालेंगे पिसी हुई लाल मिर्चें 1 चाय का चम्मच भर के, खुश्क धनिया जो कि हमने दरदरा सा कुटा हुआ है ये हमारा 1 चाय का चम्मच है, नमक आधी चाय की चम्मच है, पिसा हुआ गरम मसाला भी आधी चाय की चम्मच, और ज़ीरा भी इसमें कुटा हुआ आधी चाय की ही चम्मच डालेंगे। 1 अदद अंडा इसमें डालेंगे। चपली कबाब मसाला इसमें हमने 2 चाय के चम्मच यूज़ करने हैं, और 2 ही चाय के चम्मच हम इसमें डालेंगे बेसन। 1 अदद हम इसमें स्लाइस डालेंगे। तो सबसे पहले इन सारी चीज़ों को चॉपर में डाल के अच्छी तरह से चॉपराइज़ कर लेते हैं, और फिर हम इनको कबाब की शक्ल दे लेते हैं। तो चॉपर भी मैंने अपने पास रख लिया है। सबसे पहले मैं इसमें स्लाइस डालती हूँ ताकि उसके अच्छे से टुकड़े हो जाएं, तो फिर इसमें हम अपनी दूसरी चीज़ें भी शामिल कर देंगे। तो स्लाइस को हमने थोड़ा सा कर लिया है। अब इसमें हम डालते हैं अपनी दूसरी सारी चीज़ें, जो कि सबसे पहले हम इसमें डालेंगे कीमा। कीमा भी देखें कितना सा हमारा खुश्क है। इसको मैंने कपड़े में डाल के तो इसको अच्छी तरह से इसका पानी निकाल लिया था। पहले इसको छलनी में डाल के तो इसका पानी अच्छी तरह से खुश्क किया, और फिर इसको कपड़े में डाल के अच्छी तरह से निचोड़ लिया। टमाटर आपको मेरे पास नज़र नहीं आ रहे होंगे, आप सोच रहे होंगे चपली कबाब है तो इसमें तो फिर टमाटर भी लगता है। तो ये आपकी मर्ज़ी पे है, आप अगर लगाना चाहते हैं तो लगा लें, अगर नहीं लगाना चाहते तो अवॉइड भी कर सकते हैं। हम देखते हैं जब कबाब की शक्ल देंगे तो कोशिश करेंगे कि लगा ही लें। तो इसमें मैंने डाल दिया है चपली कबाब मसाला, हरा धनिया डालेंगे। ये आप कीमे को चॉपराइज़ करने के बाद भी ये चीज़ें शामिल कर सकते हैं, तो मैं इनको वैसे बीच में ही कर रही हूँ ताकि ये भी मज़ीद जो हमारा चॉप किया हुआ मसाला है ये मज़ीद चॉप हो जाए। डालते हैं सारे ही स्पाइसेस। धनिया मेरा थोड़ा सा मोटा ही रह गया है, तो चलें वो भी थोड़ा इसके साथ हो जाएगा। बेसन भी शामिल कर देते हैं, और अब इसको कर लेते हैं अच्छी तरह से मिक्स, और फिर इसमें अंडा भी शामिल कर देंगे। तो चलिए दोबारा से चलाते हैं अपने चॉपर को। कीमा हमारा अच्छा खासा हो गया है, तो अब इसको निकालते हैं एक बाउल में और अंडा मिक्स करते हैं, और फिर इसके चपली कबाब रेडी करते हैं। तो अब मैं इनके कबाब भी तैयार कर रही हूँ। आप देख सकते होंगे मैंने 2 तैयार कर लिए हैं, और इसमें मैंने अंडा भी मिक्स कर दिया है, और इसके अलावा हमने इसमें कुछ भी नहीं डाला। सारी चीज़ें हमने जब कीमे को चॉपराइज़ किया था तो उसी में डाल दी थी। अब मैं दबा दबा के कबाब तैयार कर रही हूँ, और जैसे ही कबाब हमारा थोड़ा सा शेप में आ जाता है तो टमाटर का ऐसे आप स्लाइस रख के ऊपर तो इसको अच्छी तरह से दबा दें, और इसको ऐसे रखते जाएं। और जब हमारे सारे कबाब तैयार हो जाएंगे तो फिर हम इनको फ्राई कर लेंगे। पहले हम सादी वाली साइड नीचे रखेंगे पैन में, और जैसे ही वो एक साइड से हो जाएगी तो फिर हम टमाटर वाली साइड भी टर्न कर देंगे। तो अच्छी तरह से अपने कबाब सारे तैयार करते हैं, और आपको पता है चपली कबाब थोड़े से बड़े होते हैं,
तो इसलिए हम इनको बड़ा बड़ा सा बना रहे हैं। तो पहले दबा दबा के कीमे को अच्छी तरह से अंदर से सेट कर लें कि सारा हमारा कबाब अच्छी तरह से जब प्रेस हो जाएगा तो फिर ये बहुत अच्छी सी शेप में बनेगा। और जब मैं टमाटर रखती हूँ तो इसको मैं मज़ीद बड़ा कर लेती हूँ। आपको पता है बीफ के कीमे के जब हम कबाब बनाते हैं, वैसे भी किसी भी मीट के हम बनाते हैं, तो जब कबाब वगैरह हम फ्राई करते हैं तो वो थोड़े से श्लिंग हो जाते हैं, थोड़े छोटे हो जाते हैं। तो इसलिए आप कोशिश करें कि जितने आपको चाहिए उससे आप इसको थोड़े से बड़े ही रखें। तो मज़ीद कबाब तैयार कर लेते हैं और फिर इनको करते हैं फ्राई। तो अब हमारा ऑयल भी गर्म हो चुका था, तो एक एक कबाब पकड़ते हैं और इसमें रखते जाते हैं। ये आपको देखने में अभी काफ़ी बड़े लग रहे होंगे, तो ये आपको पता है थोड़े से श्लिंग हो जाएंगे। तो मैंने सिर्फ 4 ही कबाब टमाटर वाले बनाए थे, बकाया मैंने सादे ही बनाए थे। तो एक और रख लेते हैं और इनको एक साइड से होने देते हैं, फिर दूसरी साइड टर्न करेंगे। तो जैसे ही हमारे कबाबों की एक साइड हो गई थी तो मैंने इनको टर्न कर लिया है। ये साइड को हमने बस थोड़ा सा ही बनाना है, इसलिए मैंने एक साइड को ज़रा थोड़ा ज़्यादा कर लिया है, क्योंकि हमारे टमाटर जले ना तो इस साइड को कम ही करेंगे। और अब आप इनका साइज़ देख सकते हैं कितना छोटा सा हो गया है, इसलिए इनको हमने बड़ा बड़ा बनाया था। और जैसे ही अब ये साइड भी होती है तो इनको निकालते हैं किसी टिश्यू पेपर पे या किसी छलनी में, एक्स्ट्रा ऑयल इनका रिमूव हो जाए तो फिर इनको करेंगे डिश आउट। अभी इनकी ये साइड भी होने देते हैं। तो जी नाज़रीन, ये है हमारे चपली कबाब की फाइनल लुक। आप देख रहे होंगे टमाटर थोड़े से हमारे ज़्यादा लाल हो गए हैं, कुछ अभी सही भी थे। जब हमने इनकी साइड पलटी तो ये आपको पता है कि ऐसी चीज़ जो होती है थोड़ी सी जल ही जाती है, लेकिन ये खाने में बहुत मज़े के लगते हैं। और मैं आपके साथ अक्सर शेयर करती हूँ कि मुझे टमाटर बहुत पसंद है, चाहे वो जिस हालत में भी हों, पके हों कच्चे हों, तो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। तो मैं इसलिए इनका इस्तेमाल भी ज़्यादा करती हूँ। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत मज़े के लगते हैं। चाहे आप इनको सादे खाएं, यानी कि किसी भी रोटी या नान के बगैर, और चाहे आप इसको पराठे के साथ सर्व करें या बच्चों को आप बर्गर बन बना दें, उसके साथ भी ये बहुत मज़े के लगते हैं। और मैंने इनके साथ दही का रायता सर्व किया है, आप केचप के साथ भी सर्व कर सकते हैं, बहुत मज़े के लगते हैं। मुझे आपके फीडबैक का इंतज़ार रहेगा कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं, और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरी वीडियो को लाइक करा करें और अपने दोस्तों और अपनी फैमिली के साथ शेयर भी करा करें। और जो मेरे नए देखने वाले हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरी वीडियो को फुल वॉच करा करें। मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। मिलेंगे फिर किसी नई रेसिपी में इंशाल्लाह ताला। अल्लाह हाफिज़।